महाराष्ट्र में जो मस्जिदों पर लाउडस्पीकर लगा हुआ है उस लाउड स्पीकर को मुंबई में उतारने की बड़ी जोरदार से चल रही है कि सुमैया हर एरिया में जाते हैं पुलिस को लेकर के मस्जिद का स्पीकर उतारो देखिए लाउड स्पीकर उतारने का कोई कानून नहीं है जो भी जो भी कोर्ट का आदेश है वो ये है कि डिसिबिल उसका जो मेंटेन करो डिसपिल अगर मेंटेन नहीं होता है तो आप उस पर केस कर सकते हैं फिर आप उतार सकते हैं परंतु तो कह रहे हैं डिसबिल हमको कुछ नहीं मालूम हमें जो है ना इस लाउड स्पीकर को उतार कर वहाँ दूसरा एक स्पीकर लगाना है जिस स्पीकर से आवाज़ आएगी नहीं और अजान को, कोई सुन भी नहीं सकता है पूरे पूरे देश में चल रहा है लेकिन सिर्फ महाराष्ट्र में ये ये चल रहा है मस्जिद के बाहर नमाज नहीं पढ़ सकते देखिए मस्जिद के बाहर अभी मैं आज आ रहा था देखिए हम किसी की शिकायत नहीं कर रहे हैं हम अपने हिंदू भाइयों के साथ कदम से कदम मिलाकर कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं आज तक कभी किसी मुसलमान ने यह शिकायत नहीं किया कि सड़क पर त्यौहार क्यों मनाया जाता है लेकिन आज अगर मस्जिद भर जाती है तो लोग मजबूरन कुछ मस्जिदों में हर मस्जिद में भी नहीं बाहर पाँच दस मिनट के लिए नमाज पढ़ने आते हैं लेकिन उसके लिए यूपी के चीफ सी चीम कहते हैं कि अगर आप जो है बाहर नमाज पढ़ोगे तो आपका पासपोर्ट कैंसिल कर दिया जाएगा और आपका लेस, ड्राइविंग लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा मैं आ रहा था पुनः से तो मुझे लोगों ने कहा कि पालकी जाने वाली है जल्दी जाएंगे नहीं तो फिर रास्ता जाम हो जाएगा रास्ता जाम हो रहा है हमने कभी मना नहीं किया लेकिन हमारी मस्जिद हमारी नमाज के लिए यानी ये जान बूझ करके ना इस देश में मुसलमानों के लिए ज़मीन तंग की जा रही है वक्त की ज़मीनें हमारी हड़पने का पूरा इरादा हो रहा है जो चार चार पाँच पाँच सौ सालों से मस्जिदें बनी हैं कब्रिस्तान है दरगाहें हैं उन दरगाहों पर नज़र इनकी उसको तोड़ करके सरकारी ज़मीन बनाकर उसको बेचने का सरकार का इरादा है उसकी ये बहुत ही गलत हो जबकि छत्रपति शिवाजी महाराज के राज में हिंदू मुस्लिम में कोई अंतर नहीं था अगर पूना से तो मुझे लोगों ने कहा कि पालकी जाने वाली है जल्दी जाएंगे नहीं तो फिर रास्ता जाम हो जाएगा रास्ता जाम हो रहा है हमने कभी मना नहीं किया लेकिन हमारी मस्जिद हमारी नमाज के लिए यानी ये जान बूझ करके ना इस देश में मुसलमानों के लिए ज़मीन तंग की जा रही है वक्त की ज़मीनें हमारी हड़पने का पूरा इरादा हो रहा है जो चार चार पाँच पाँच सौ सालों से मस्जिदें बनी हैं कब्रिस्तान है दरगाहें हैं उन दरगाहों पर नजर इनकी उसको तोड़ करके सरकारी जमीन बनाकर उसको बेचने का सरकार का इरादा है उसकी ये बहुत ही गलत और जबकि छत्रपति शिवाजी महाराज के राज में हिंदू मुस्लिम में कोई अंतर नहीं था उन्होंने अपने नमाज पढ़ाई करता पाक जागा पाई अस्थित मस्जिद है पुरुष मस्जिद मदे पढ़ता महिला घरी पढ़ता द हिंदू धर्मियांना प्रार्थना करायकरता बौद्ध धर्मीयांना ख्रिश्चन धर्मियांना त्यांची त्यांची प्रार्थना स्थळे आहेत वाडकऱ्यांची परंपरा ही शेकडो वर्षाची परंपरा आहे तुकाराम महाराज ज्ञानेश्वर माऊली यांच्यापासून त्या पुरातनापासून ती परंपरा आहे आणि वारकरी आषाढी एकादशीला पंढरपूरला मिळ भेटायला जातात आपल्या विठ्ठलाच्या चरणी निद होण्याकरता जातात ते रस्त्यांना जाणार का हवे तोडून जाणार आहेत त्यांचा मार्ग का आजचा आहे हजारो वर्षाचा मार्ग आहे पण रस्त्याने जाताना त्यांनी कुठे मधातच पालखी ठेवली रस्ता अडवला रिंगण सोहळा केला का कीर्तन म्हणत बसले का भारुड म्हणत बसले का लोकांना त्रास झाला असं कधी वारकरी करतात वारकरी म्हणजे एक शिस्तप्रिय नागरिक म्हणून ते त्या ठिकाणी वावरतात वा आणि त्यांचं ठिकाण ठरलं असतं की या गावात गेले की मुक्काम कुठे तिथे मंदिर मग पुढचं मंदिर मग पुढचं असं करत करत ते आपल्या ठिकाणापर्यंत महिन्याभरामध्ये पोचतात आणि आजूबाजू मी म्हणतो की फक्त मुस्लिम नमाज रस्त्यावर पडले तर नमाज होते अरे पण बाबा ज्यावेळेला गणपती बेकायदेशीर बसवला जातो त्याची मिरणूक बेकायदा काढली जाते शिवजयंती मिरवणूक बेकायदेशी काढली जाते तर पुलीस गुन्हे दाखल करतात ना भारताचा कायदा कोणाला सोडत नाही पण अशा प्रकारचे स्टेटमेंट करून मुस्लिमांमध्ये हे दाखवायचं की बघा आपल्या धर्मावर किती अन्याय होतो